क्या हुआ? अरे वो चिल्लाने से ना, ऐसे डराने से वो हिचकी चली जाती है, तो शायद मुझे लगा है। सुन, एक और उपाय है, सांस को ना ऐसे खींच के रख, रोक ले एकदम थोड़ी देर के लिए, देखना चली जाएगी। ये एकदम वर्क करता है। बस भाई पागल कर दिया। ये भी काम नहीं। मेरे पास एक और इलाज है, इससे पक्का ही ठीक हो जाएगा, मेरी गारंटी है। अच्छा ना पानी पी, मैं पानी लेके आती हूँ, इससे पक्का ही जाएगा। पी पी। ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, 7 बार पी। 7 बार मतलब तो बहुत जल्दी जल्दी पी रहा, थोड़ा आराम से पी और अच्छे से गिन। देख चला गया होगा। तू बहुत जल्दी जल्दी पी रहा है, कभी धीरे धीरे पी रहा है। प्रॉपर टाइमिंग के साथ पीना होता है 7 बार, फिर पक्का पक्का जाता है। या तो तू अच्छे से गिनती नहीं कर रहा, पक्का 6 बार पिया होगा या 8 बार पिया होगा, तुझे पीना एग्जैक्टली 7 बार। पी पी, अभी प्रॉपर टाइमिंग के साथ पी। देख चला गया। हाँ चला गया, कुछ भी बोलती है। 2000 years later. पी पी, अभी पूरा बाकी है पीना, जल्दी जल्दी पी। ये भगवान क्या जुल्म है। नो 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 अरे ये करेक्ट टाइमिंग के साथ पी, इसीलिए नहीं हो रहा, इससे जाएगा ही जाएगा नीचे, ऐसे कैसे नहीं जाएगा।